अस्सलाम तमाम दोस्तों बहनों भाई, आज हम अपना दूसरा व्लॉग शुरू कर रहे हैं जी। ये इंशाल्लाह बैरिया टाउन रावलपिंडी से भी हम निकल रहे हैं पंजपीर रॉक्स के लिए। वो जो कौटा वाली साइड पे आते हैं ना, कौटा बाइक ट्रिप है हमारा, मेरे कज़न है कोई साथ। तो हमारे चैनल उसको व्लॉग को देखना है, लाइक सपोर्ट करना है, चैनल को भी सपोर्ट करना है। बैरिया टाउन से निकल रहे हैं, दूसरा व्लॉग है इंशाल्लाह। आगे पहुँच के सारी तफसील आपको बताते हैं और व्यूज़ वगैरह भी दिखाते हैं इंशाल्लाह। बैरिया टाउन से भी निकल रहे हैं, रावलपिंडी से 2 घंटे का सफ़र इंशाल्लाह। आगे मिलते हैं आपसे। अहमद भाई कज़न है जी मेरे, ये हम सारे मिलकर ऐसे ही। अहमद भाई ये कज़न है मेरी खाला के बेटे हैं, कश्मीर से। ये भी साथ जा रहे हैं जी। अभी हमारा प्लान है कौटा जाने का। कौटा से आगे पंजपीर टॉप एक जगह है। टॉप पे तो अभी हमने पेट्रोल डलवाया, बस अभी निकलने लगे हैं, फिर आपको अपडेट करेंगे जी। तो अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों। ये जी पंजपीर जो है अपना जिला रावलपिंडी में कौटा से आगे जो आता है, सियाला जो पब्लिक स्कूल है उससे आगे कौटा, कौटा से आगे 5-6 किलोमीटर आप ट्रैवल करेंगे ना, 5-6 किलोमीटर आगे तो वहाँ पे पीएसओ पंप आता है। पीएसओ पंप से थोड़ा सा आगे हैं तो लेफ्ट साइड पे एक लिंक रोड अलहदा होती है मेन रोड से। ये वो वाली लिंक रोड जा रही है। ये शॉर्ट रास्ता है पंजपीर का। अगर किसी ने बाइक पे पंजपीर जाना हो तो वो ज़रूर यहीं से जाए। अगर बाइक ट्रैवल कर रहा हो ना, बाइक पे ट्रैवलिंग कर रहा हो तो इधर से जाए, क्योंकि ये रास्ता थोड़ा सा शॉर्ट है। तो अगर गाड़ी पे जा रहा है फैमिली के साथ तो वो पंजाड़ वाले रास्ते से जाए। पंजाड़ बड़ा मशहूर गांव है। ये आज़ाद पतन की तरफ जाए ना, रावलाकोट वाली जो रोड है उसमें आगे आज़ाद पतन आता है अपना, सॉरी वो पंजाड़ गांव आता है। पंजाड़ मेन बाजार से एक रास्ता लेफ्ट निकलता है, लेफ्ट हो जाता है, अलहदा होता है, तो वो सीधा वो भी पंजपीर जाता है। वो खुला रोड है, वो मेन रास्ता है इसका। तमाम टूरिस्ट जो गाड़ियों पे जाते हैं ना अपनी फैमिलीज के साथ, तो वो इधर से जाते हैं, पंजाड़ से होके जाते हैं। पंजाड़ थोड़ा सा लंबा रास्ता है लेकिन वो रास्ता सेफ है और वो खुला रास्ता है, और गाड़ी पे बंदा जा रहा हो तो उधर से ही जाए। ये जो रोड आप देख रहे हैं यहाँ से बंदा तब जाए जब बाइक पे जा रहा है। ये तंग रोड भी है और ये थोड़ा सा मतलब ये प्रॉपर मेन रास्ता ये नहीं है, ये थोड़ा तंग रास्ता है। यहाँ पे गाड़ी का मुड़ना क्रॉस होना दूसरी गाड़ी के साथ मुश्किल है, तंग, और इसके जो है ना वो ब्लाइंड मोड़ है आगे। तो ये तंग रास्ता है, बाइक पे जाना हो तो इधर से जाएं। अगर आपने अपनी गाड़ी पे जाना है तो फिर आप पंजाड़ वाले रास्ते से होके जाएं। बस ये व्यूज एंजॉय करें आगे। अगर किसी ने पंजपीर बाइक्स पे जाना हो तो इस रास्ते से जा सकता है, बल्कि जाते हुए इस रास्ते से जाए और वापसी पे लंबे पंजाड़ वाले रास्ते से होके आ जाए। पंजाड़ गांव से भी रास्ता जाता है। अगर अपनी कार्स पे जाना है फैमिलीज के साथ तो फिर आप पंजाड़ गांव से होके जाएं। पंजाड़ गांव से थोड़ा सा लंबा आपको पड़ेगा लेकिन वो रास्ता खूबसूरत भी ज़्यादा है और उसकी रोड भी खुली है, वो मेन रास्ता है जाने का। तो बाइक्स पे जाना हो इधर से जाते हुए जाएं और वापसी पे आप पंजाड़ से घूम के आ जाएं। दोनों साइड्स आप देख सकते हैं। और अगर अपनी कार्स पे जाना है फिर पंजाड़ वाली साइड से लाजमी वहीं से जाएं, क्योंकि यहाँ से कार्स के लिए रास्ता डेंजरस है। ये रास्ता तंग भी है और इसमें वो मोड़ भी तंग है, और जो है वो कार आपकी आसानी से मोड़ नहीं सकती है। एक्सीडेंट का भी ख़तरा होता है क्योंकि मोड़ इसके तंग हैं। और ये रास्ता जो है शॉर्ट ज़रूर है लेकिन बाइक्स पे जाना हो तो जाएं। अपनी जीप या कार पे जाना है तो फिर आप पंजाड़ वाले रास्ते से जाएं। पंजाड़ गांव से जो होके जाता है वो मेन और लंबा रास्ता है, वो खूबसूरत भी ज़्यादा है इससे। बाकी व्यूज़ एंजॉय करें इंशाल्लाह। आगे चल के सब कुछ दिखाते और मज़ीद आपको बताते हैं सब इस इलाके के बारे में। जी दोस्तों भाइयों, हम पहुंच गए जी, पंजपीर के नज़दीक पहुंच गए। रास्ते में एक स्पॉट आए थे, यहाँ पे रुके हैं। ये हमारे अहमद भाई हैं, मेरे कज़न है, ये कश्मीर से, मुजफ्फराबाद से। तो बस अभी रास्ते में रुके हैं, थोड़ी रिफ्रेशमेंट कर रहे हैं बस अभी। फैजी का भी फैजी भाई तस्लीम लाए ना, सलाम करने सब लड़कियाँ व्लॉग बंद रहा है, स्क्रीन लड़के सब इंतज़ार में जी। अच्छा। आम बंदा तो नहीं है इसे मेरी जवाब लगवाई है आपकी। क्या ख्याल है? मोटा हुआ माशाल्लाह। तो बस जा रहे हैं जी, रास्ते में थोड़ा रुके थे। हाँ दोस्तों भाइयों बहनों, ये जी पंजपीर टॉप पे जाते हुए रास्ते में ये यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं पंजपीर के रॉक्स। ये रॉक्स हैं, बहुत बड़े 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 ह्यूज साइज़ के पत्थर हैं यहाँ, पत्थर के पहाड़ हैं पूरे, बल्कि बड़े बड़े पत्थरों के पहाड़ हैं। उसके ऊपर अल्लाह पाक ने घास उगाई हुई है, दरख्त निकाले हुए हैं, पत्थरों के ऊपर दरख्त उगे हुए हैं। यहाँ यही देखने वाली बस चीज़ है। बाकी सब्ज़ा और पहाड़ तो आपको हर जगह ही मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ख़ुसूसी चीज़ यही है बस कि यहाँ पे रॉक्स हैं, यानी पत्थरों के पहाड़ हैं और उसके ऊपर दरख्त और ये सब्ज़ा निकला हुआ है, और घास है, दरख्त हैं, सब्ज़ा है, मुख्तलिफ़ किस्म की। ये अल्लाह पाक की नेमत का यहाँ शाकार है पूरा, और अल्लाह की कुदरत का शाकार है यहाँ पे। ये आपको कहीं भी और पाकिस्तान में तो देखने को नहीं मिलेगा, कि यहीं पे आप देख सकते हैं। एक दफ़ा ज़रूर
ज़िंदगी में ज़रूर यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ। बहुत बाकमाल जगह अल्लाह पाक ने बनाई है अपनी शान शान से और बहुत ज़बरदस्त जगह है और बहुत ज़्यादा अल्लाह की कुदरत के यहाँ पे करिश्मे आपको नज़र आते हैं। चश्मे भी हैं, आबशारें भी यहाँ पे हैं और ये पत्थरों के पहाड़ हैं। उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि किस तरह दरख्त अल्लाह ने उगाए हुए हैं और दरख्त भी हैं, बीच में घास भी है और सब्ज़ा भी है पत्थरों के ऊपर, और पत्थरों के पहाड़ हैं पूरे। तो बस ये देखें और इंशाल्लाह ज़रूर यहाँ विज़िट करें। पिंडी से 2 घंटे की ड्राइव है टोटल, और जो है वो और भी जगहों से, आप इस्लामाबाद से भी 2 ही घंटे लगते हैं, और लाहौर वगैरह से चलो थोड़ा दूर है, लेकिन फिर भी सुबह आके आप शाम रात तक वापस भी जा सकते हैं। कश्मीर के तो बहुत नज़दीक ही है और पिंडी से भी बहुत नज़दीक, पिंडी में तो आता ही है। तो बस ये देखें और व्यूज़ एंजॉय करें। और ये पूरे रॉक्स हैं सारे, ये आपको यहीं देखने को मिलेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यासीन वल क़ुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम, तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम, लितुन्दिर क़ौमन मा उन्दिर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून, लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून, इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून, वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन वमिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। तमाम दोस्तों, जैसे आपको मैंने अर्ज़ किया था कि बताया था कि ये वहाँ पे एक आबशार भी आती है। सावन के महीने में इसका पानी बहुत ज़्यादा होता है आबशार का। इसको नूराबाद वाटरफॉल कहते हैं, नड़ वाटरफॉल भी कहते हैं। ये एक आबशार है। ये पंजपीर टॉप, जो पंजपीर रॉक्स हैं उसके रास्ते में, पंजपीर टॉप से 15 से 20 मिनट पहले ये आती है। नड़ विलेज आता है, नड़ गाँव, बड़ा मशहूर गाँव है ये। सत्ती बरादरी बड़ी मशहूर है, सत्ती ये राजे वगैरह भी हैं और भी होंगे, हमें तो इन दोनों का ही ज़्यादा पता है, सत्ती और राजों का। ये बरादरी बहुत मशहूर है इस गांव में। तो ये गांव भी सतह समुंदर से 5000 फुट की बुलंदी पे आता है और पिंडी से तकरीबन 50 से 55 किलोमीटर के दरमियान इसका फासला है। पिंडी जो इस्लामाबाद हाईवे है ना, PWD इंटरचेंज है, वहाँ से 50-55 किलोमीटर है। पौने 2 घंटे लग जाते हैं यहाँ तक। तो ये उस गाँव में ये आबशार आती है। ये नड़ वाटरफॉल है ये। अभी बस आपको आगे चल के दिखाते हैं, ये आगे पूरा उसका व्यू पूरी डिटेल बताएँगे। नड़ वाटरफॉल है ये, और ये सावन में इसका पानी काफ़ी ज़्यादा होता है। इसके नीचे स्विमिंग पूल भी है जिसमें आप लाइफ जैकेट पहन के, या फिर आपको स्विमिंग आती है अगर, तो आप नहा भी सकते हैं। बहुत गहरा पानी है इसका। शुरू में भी आप देखें ना, स्टार्ट में भी इसकी साइडें भी बहुत गहरी हैं, तो बहुत गहरा है इसका, ज़्यादा गहरा पानी। जिसको स्विमिंग नहीं आती वो इसमें जाने की गलती कभी भी मत करे, वो इसमें हरगिज़ ना जाए, क्योंकि इसमें जो है वो बंदा डूब जाएगा। और आगे बहुत सारे लोगों की मौत भी यहाँ वाक़या हुई है इसमें, इसके स्विमिंग पूल के अंदर। तो गहरा पानी है इसका बहुत ज़्यादा। इसमें वो कभी ना नहाए जिसको नहाना नहीं आता, और वही जाए जिसको नहाना आता है, तैरना आता है, या फिर वो जिसने लाइफ जैकेट पहनी हो। ये बस आगे वाटरफॉल दिखाते हैं चल के आपको। देख सकते हैं कि ये काफ़ी लोग इसमें तैर रहे हैं और छलांगे भी मार रहे हैं। ये सब मकामी लोग हैं, इनको पुराने तैराक हैं। ये इसी पहाड़ी एरिया इलाके के लोग हैं, इनको तैरना भी आता है। और ये गलती आपने इसमें नहाने की खुद से कभी नहीं करनी अगर आपको तैरना नहीं आता तो। ये बहुत गहरा पानी है और इसका जो है इसमें नहीं तैरा जा सकता। जिसको तैरना नहीं आता वो इसमें मत जाए। हाँ, किसी के पास लाइफ जैकेट है, चलो वो साइड में अगर थोड़ा सा आगे पीछे थोड़ा सा एंजॉय कर ले पानी को, तो फिर भी इतना मसला नहीं है। जिसको लाइफ जैकेट पहनी हुई है या फिर जिसको तैरना आता है वही ये पंगा ले सकता है। जिसको तैरना नहीं आता उससे दूर रहे। बाकी आप वाटरफॉल के व्यूज़ वगैरह और ये सब एंजॉय करें। सावन में इसका पानी ज़्यादा होता है, आजकल थोड़ा कम है क्योंकि बारिशें नहीं हुई इस वजह से। तो बाकी सीन्स आप एंजॉय करें, अल्लाह पाक की शान देखें। सुभान अल्लाह। नूराबाद वाटरफॉल है, पंजपीर टॉप के साथ ही है, नड़ गांव में आती है। बड़ी प्यारी वाटरफॉल है। सावन में इसका पानी ज़्यादा होता है, तो बड़ी खूबसूरत है। ठंडा मौसम भी है। इसके नीचे स्विमिंग पूल भी है। जिनको तैरना आता है वो तैर भी सकते हैं।
और सराउंडिंग भी इसकी बड़ी खूबसूरत है, वो भी आप इंजॉय कर सकते हैं। पिंडी से 1.5-2 घंटे का रास्ता है। तमाम दोस्तों, ये नूराबाद जी वाटरफॉल नड़ है विलेज सबसे। है। नड़ विलेज ये काफ़ी बड़ा गांव है। ये पंजपीर टॉप के नज़दीक एक विलेज आता है। पंजपीर टॉप से गालबन 5-6-7 किलोमीटर नीचे की जगह आती है। बहुत खूबसूरत गांव है, बड़ा ठंडा ये गांव है, बड़ा प्यारा ठंडा इधर मौसम होता है। गर्मियों में तो ये बहुत ज़बरदस्त और प्यारा इधर का मौसम होता है। यानी पंखा भी अगर आप रात को ना लगाएं, रात को गर्मियों में, तो आप आराम सुकून से रात गुजार सकते हैं, ठंडी एसी वाली रात। तो ये जी पूरा पत्थर का एक विलेज है, पूरा पत्थर, इसमें रॉक्स हैं पूरे। पत्थरों के ऊपर आपको दुकानें बनी हुई मिलेंगी, घर बने हुए मिलेंगे। पत्थरों के ऊपर अल्लाह पाक की शान देखने को, मतलब दरख्त निकले हुए। ये सब पत्थर के रॉक्स हैं इस गांव में, रॉक्स ही रॉक्स हैं सारे। ये नट अस्सलाम वालेकुम जी। पंजपीर जा रहे हैं। पंजपीर जा रहे हैं आज हम, और मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है और खूबसूरत है। हम बाइकर्स हैं 3-4 इकट्ठे जा रहे हैं, और अब देखते हैं आगे क्या बनता है। जी तमाम दोस्तों, भाइयों बहनों, ये जी ये पंजपीर का फॉरेस्ट एरिया, जंगलात हैं पंजपीर के सारे। ये पाइन ट्री हैं, चीड़ के दरख्त हैं। ये नड़ विलेज क्रॉस करके स्टार्ट हो जाते हैं और आगे पंजपीर टॉप तक सारा आपको ऐसे ही इलाका मिलेगा। इसमें घने जंगलात हैं, चीड़ के दरख्त हैं, बीच में चश्मे आपको मिलेंगे। पुरसकून, ठंडी और सुकून वाली ये जगह है। यानी ज़िला रावलपिंडी में और इसके आसपास सराउंडिंग्स में इससे ज़्यादा पुरसकून और यानी सुकून वाली और नेचर और कुदरती हुस्न से मालामाल जगह आपको और कहीं नहीं मिलेगी। और भी जगह काफ़ी हैं, लेकिन ये ज़्यादा यहाँ पे सुकून है और ज़्यादा यहाँ पे आपको जंगलात और सब्ज़ा और नेचर और सुकून मिलेगा यहाँ पे। यानी गर्मियों में, फुल गर्मी में आप आएँ तो यहाँ बहुत ज़्यादा सब्ज़ा और हरियाली और ग्रीनरी आपको देखने को मिलेगी जून जुलाई में। तो ये पुरसुकून जगह है, जंगलात हैं, पाइन ट्रीज़, ये चीड़ के दरख्त हैं सारे, जिसमें आप सुकून हासिल करने के लिए ज़रूर एक दिन यहाँ ज़रूर लाइफ में 1-2 दफ़ा ज़रूर विज़िट करें। और यहाँ स्टे भी बल्कि आप कर सकते हैं। कैंपिंग का सिस्टम हल्का फुल्का मौजूद है। अभी यहाँ कंस्ट्रक्शन वगैरह कुछ भी नहीं हुई, होटल वगैरह नहीं है यहाँ पे। ये सारा जो है अभी इलाका कुदरती हुस्न यहाँ का महफूज है, और हम यही दुआ अल्लाह पाक से करते हैं महफूज ही रहे। वरना ज़्यादा कंस्ट्रक्शन और रोडें शोडें बन गई तो ये, और अच्छी रोडें बन गई तो ये ख़राब हो जाएगा यहाँ का हुस्न जो है। पुरसुकून एरिया, जंगलात हैं, और यहाँ पे सुकून हासिल करने के लिए इससे बेहतरीन जगह इस आसपास के पूरे इलाके में आपको कहीं नहीं मिलेगी, बल्कि पूरे पाकिस्तान की एक नुमाया जगह ये सुकून हासिल करने के लिए बेहतरीन जी। तमाम दोस्तों, फॉलोअर्स जी, हम इस टाइम पंजपीर टॉप के नज़दीक पहुँच गए हैं। टॉप के नज़दीक पहुँच की तरह ऑफ रोडिंग स्टार्ट हो जाती है। हर किस्म की कार आप बेशक यहाँ ना लाएँ तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे बाइक्स आते हैं और या 4x4 गाड़ी आपकी टॉप तक आती है। ये टॉप के नज़दीक के मनाज़र हैं। हमारे भाई लोग जा रहे हैं आगे जो साथ आए थे पिंडी से, तो टॉप पे के करीब पहुँच की तरह ऑफ रोडिंग स्टार्ट होती है। तो कार लाने में एहतियात करें, ना लाएँ तो बेहतर है। थोड़ी सी थोड़ा नीचे आप कार अपनी खड़ी करके थोड़ा सा हाई करके ऊपर आ जाएँ तो ज़्यादा बेहतर है। तो जुल्म करें तो आ भी सकती है। बाकी ये रोड के मनाज़िर आपके सामने, ये टॉप के नज़दीक की रोड है। तो टॉप तक बाइक और जीप्स बआसानी आ सकते हैं, और कार थोड़ा सा नीचे पार्क की जाती है। नीचे पार्क करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तमाम दोस्तों, बिल्कुल टॉप के नज़दीक पहुंच चुके हैं हम लोग जी। और ये बिल्कुल फाइनल जो है, फाइनल जो रोड है, जो टफ़ रोड है वो रह गई है। ये बस बिल्कुल फ़ाइनल पहुँचे हैं हम टॉप के नज़दीक। 98-99% हो गया रास्ता कवर। तो ये देख सकते हैं आप, ये रोड की कंडीशन है टॉप के पास। यहाँ कारें मत आ ही नहीं सकती, जीप आ सकती है या बाइक जा सकते हैं। सारा खूबसूरत जंगलात में से गुज़र के ये रोड जाती है। बहुत प्यारा इलाका है। हमें तो कुदरती हुस्न से प्यार है, हम लोगों को, हम जैसे दीवानों को। तो हमें तो ये कमर्शलाइज और ये बाज़ारों वाली जगह तो पसंद भी नहीं है वैसे, घूमने सैर और उसके तफरी के लिए। तो इसलिए हम ऐसी जगहों पे आते हैं और आपको भी ऐसी जगह दिखाते हैं। इससे पहले भी आपको जो जगह दिखाई थी सय्यदुना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सय्यदुना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौलाय सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, मौलाय सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या
से हमारे अहमद भाई साथ हैं, कज़न जो मेरे। ये सब पंजपीर टॉप है जी, पंजपीर रॉक्स इसी को कहते हैं। अब मेरा दिल होता है एक बंदा ऐसी जगह पर जाए तस्वीरें ले तो जरा बाइकों की भी ले लूँ। हाजी भाई हटना। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। अपना अहमद भाई आपको जगह कैसी लगी? जगह बहुत प्यारी है। मैं पहले एक दफ़ा इधर आया था बट मैं टॉप तक नहीं पहुंच सका। अभी टॉप पे आए, थोड़ी सी गर्मी है बट जगह और नज़ारा बड़ा अच्छा है। यहाँ से हमारा कश्मीर नज़र आता है, सारा कश्मीर का एरिया और हवा बहुत ठंडी है। ये पंजपीर रॉक्स है। इधर पिंडी से 2 घंटे की बाइक पे ड्राइव है जी, और कार टॉप तक नहीं आती, जीप आ सकती है या फिर बाइक आ सकता है। बस रॉक्स के ऊपर पत्थर के सब पहाड़ बने हुए हैं और खूबसूरत जगह है, दरख्त हैं, पाइन ट्रीज हैं सारे। मरिंडा भी है। मरिंडा तो है ही है साथ। अभी तो बहुत कुछ होगा जी, अभी तो मरिंडा क्या, अभी तो फैजी भाई की तरफ से होगा, तो हम तो पूरे रास्ते से खिलाते ही आ रहे हैं। बड़ी अच्छी जगह है जी, ज़रूर आएँ, फैमिलीज भी आ सकती हैं, थोड़ी सी हाइकिंग करनी पड़ेगी और खूबसूरत जगह है और नेचर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। पैदल हो गई वो ये ज़रूर आएँ फैमिलीज़ के साथ। पंजपीर टॉप ये कोटा के पास आते हैं, रावलपिंडी से 2 घंटे की ड्राइव है इसकी, 2 से 2.5 घंटे की ड्राइव है और ख़ूबसूरत मौसम है जी। हाइट 6000 फुट हाइट है और 60-62 किलोमीटर है पिंडी से। खूबसूरत मकाम है और सारी नेचर है यहाँ पे, नेचर है सारी, और यहाँ पे कोई ऐसी कंस्ट्रक्शन नहीं है और सब दरख्त ही दरख्त, सब्ज़ा ग्रीनरी, यही कुछ आपको मिलेगा। खूबसूरत जगह है और 2-2.5 घंटे की ड्राइव है और अच्छी जगह। ये साथ नहीं भाइयों, मेरा नाम मोहम्मद फारूक है, आसिफ भाई हैं, ज़िया, सब हम कराची से आए हैं, पिंडी से जवाद साहब हैं, फवाद भाई हुनैन, सब हम आए हुए हैं मिल मिला के पिंडी से। हमारा काम है, प्रोफेशन के जर्नलिस्ट हैं, पीस टॉक कवर करने आए थे, तो आप पीस देखने आए हैं पंजपीर, तो पी 3 पी को मिला के यहाँ पे पंजपीर पहुँचे। बहुत नाइस, क्वाइट, खूबसूरत जगह है, आना चाहिए लोगों को और यहाँ टाइम स्पेंड करना चाहिए। थोड़ा सा रोड का प्रॉब्लम है जो कि माइट भी गवर्नमेंट कुछ कोशिश करके, अबासीज और सत्तीस यहाँ ज़्यादा हैं तो वो लोग कुछ करके जो है सोर्स लगा के तो रोड शो ठीक करा देंगे इंशाल्लाह। लेकिन इट्स अ नाइस प्लेस, कीप एंड क्वाइट, टूरिस्ट की जगह है, नेचुरल एकदम नेचर है और फैमिलीज़ का आना बहुत अच्छा लगेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैंपिंग है, छोटे कमरे भी हैं, सामान बड़े नज़दीक है, ये इस्लामाबाद से बहुत करीब है, 2 घंटे की 1.5 घंटा पौने 2 घंटे में आप यहाँ पहुँच सकते हैं। बगैर जलेबी अगर कहूटा की खाते हैं, ये जलेबी देखे, कहूटा की पूरे पाकिस्तान की मशहूर जलेबी है ये देखें, ये लिखा हुआ देखें, और जो है कहूटा की मशहूर जलेबी, अच्छी टेस्टी और बहुत टेस्टी थी, डिलीशियस थी। ये जंगजुआ ये लेके आया था वहाँ से। ये सारी तस्वीर खराब है, शहीद ना हो जाए। सकते हैं हम वापसी की तरफ बढ़ना शुरू हो गए हैं, वापसी का सफ़र कर रहे हैं। ये पंजपीर फॉरेस्ट एरिया सारा, ये पंजपीर टॉप से ज़रा सा नीचे होते हैं तो ये वो उस इलाके के मनाजिर हैं। इंतहाई खूबसूरत तरीन इलाका है, सरसब्ज़ शादाब जंगलात हैं इधर और ठंडा मौसम है यहाँ पे और बारिश भी अक्सर यहाँ होती रहती है गर्मियों में। और ये पंजपीर टॉप के साथ का एरिया है, यहाँ से पक्की रोड शुरू होती है और हल्का। तमाम दोस्तों वापस हम नड विलेज में पहुंच चुके हैं। ये नड विलेज स्टार्ट हो गया यहाँ से, ये वो पॉइंट है। ये नड विलेज जैसे ही ख़त्म होता है ना, चढ़ाई से आपको, चढ़ाई से आप जा रहे होंगे, जब नड विलेज ख़त्म होता है तो यहाँ से एक रोड लेफ़्ट वाली साइड जाती है जो पंजपीर रॉक्स को जाती है, जो पंजपीर का जो पिकनिक पॉइंट है, जो रॉक्स हैं, यहाँ पत्थर के पहाड़ हैं पूरे,
वो पंजपीर रॉक्स पे जाती है, एक रोड जो लेफ़्ट हो जाती है, बोर्ड आपको नसब हुए पे मिल जाएंगे। एक सीधी रोड जाती है जो पंजपीर दरबार की तरफ जाती है। पुराने ज़माने में किसी अल्लाह के किसी बुज़ुर्ग वली ने यहाँ कोई इबादत वगैरह की थी कोई अरसा बैठ के, तो उसकी कब्र भी उनकी फिर यहीं पे बनाई गई थी। वो कब्र भी लोग देखने अक्सर आते हैं। तो इस मोड़ से, जो मोड़ आप देख चुके हैं अभी, यहाँ से लेफ़्ट होंगे तो सीधा आप पंजपीर रॉक्स पे चले जाएंगे, ऊपर पिकनिक स्पॉट पे सीधा जाएंगे तो दरबार को रोड जाती है। तो ये मोड़ है, ये चौक से आप दोनों जगह पे जा सकते हैं इंशाल्लाह। तो ये आगे नट विलेज आप देख रहे हैं सारा जी, नट विलेज है सारा, इसको आप देखें और इन्जॉय करें सीन्स को। ये बहुत खूबसूरत अल्लाह की कुदरत यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। ज़रूर एक दफ़ा तशरीफ़ लाएँ यहाँ पे आप सारे लोग इंशाल्लाह। जी तो दोस्तों हम वापस जा रहे हैं अब रावलपिंडी की तरफ, इस्लामाबाद अपने घर की तरफ। बड़ा एंजॉय किया, बड़ा मज़ा है, बहुत खूबसूरत इलाका है ये पंजपीर। हम 3 बाइक्स आए हुए हैं यहाँ पे। पंजपीर कोटा की तरफ आता है, पिंडी जो सियाला पुलिस कॉलेज है जो उससे सीधा आगे रास्ता आता है, कोटा आता है। कोटा से तो तकरीबन आगे घंटे का रास्ता है, घंटा से 2 घंटे में बंदा आ जाता है। नेचर से भरपूर इलाके हैं, नेचर ही नेचर है सारी। यहाँ पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं है, कमर्शलाइज सिस्टम नहीं है, सब नेचर है, कुदरती हुस्न है, दरख्त हैं और आबशार हैं, पानी है और ठंडा मौसम है। 6000 फुट बुलंदी है यहाँ की। बड़ा ही जो है खूबसूरत इलाका है। जिसको नेचर से प्यार हो, पिंडी इस्लामाबाद एरिया में जिसने अच्छी जगह देखनी हो तो पंजपीर ज़रूर आए। तो ये पिंडी इस्लामाबाद एरिया में जो है ना, पंजपीर से खूबसूरत जगह कोई भी नहीं है। नेचर से जिसको प्यार है वो पंजपीर ज़रूर आए, एक दफ़ा ज़रूर लाइफ में आए। फैमिली के साथ जिसने आना है उसको थोड़ी हाइकिंग करनी पड़ेगी। अगर कार पे आता है अपनी, आधे से पौने घंटे की हाइकिंग। और अगर वो आता है उस पर जीप पे आता है तो टॉप तक उसकी जीप जा सकती है। थोड़ी ऑफ रोडिंग के ऊपर 15 मिनट की ऑफ रोड है। बाइक पे अगर लड़के शड़के आते हैं तो वो भी जो है टॉप तक जा सकते हैं। बाइक टॉप तक जाता है, बिल्कुल एंड सर तक जाता है ऊपर तक। बाइक और जीप चली जाती है और उस कार पे के बाद थोड़ी हाइकिंग करनी पड़ती है। ज़्यादा खाने पीने का सिस्टम नहीं, अपना लें तो ज़्यादा बेहतर है। और बस खूबसूरती है, नेचर है यहाँ पे सारी। और कुदरती हुस्न देखना हो, रॉक से बड़े बड़े पत्थर के पहाड़ हैं यहाँ पे, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े साइज़ के। आपको वीडियो में दिखाया भी है हमने और मज़ीद भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। इसको नेचर से प्यार है, कुदरती हुस्न देखना है, पंजपीर ज़रूर एक दफ़ा है। पिंडी इस्लामाबाद में बेस्ट प्लेस है नेचर लवर बंदे के लिए। खूबसूरत और ठंडी जगह है, ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। 2 घंटे का रास्ता है पिंडी से गाड़ी में, 2 घंटे का। हमारे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करते हैं इंशाल्लाह। पिंडी आगे चल के मज़ीद नज़ारे आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि ये नट विलेज है पंजपीर टॉप के नज़दीक। जो पंजपीर टॉप से पहले जो आखिरी स्पॉट आता है देखने वाला, ये सारे पत्थर के बड़े बड़े रॉक्स हैं। यही यहाँ की खूबसूरती है, यही यहाँ की जो खसूसियत है, यहाँ की जो ख़ास चीज़ देखने वाली वो यही है यहाँ पे कि बड़े बड़े रॉक्स हैं, पत्थरों के पहाड़ हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने ये रॉक्स हैं सारे, ये बड़े बड़े साइज़ के पत्थर हैं, यानी कि पहाड़ हैं पूरे पत्थरों के किस्म के आप कह सकते हैं। तो ये रॉक्स हैं यहाँ की खूबसूरती है, अल्लाह पाक की शान है। देख के ज़रूर अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान कीजिएगा आप सब लोग भी, और सुभान अल्लाह ज़रूर बोलिएगा प्यार से। ये सब अल्लाह पाक की शान है, आपके सामने है सब कुछ। तो ज़रूर सुभान अल्लाह बोलिएगा और अल्लाह की तारीफ़ बयान कीजिएगा देख कर कि कैसे अल्लाह पाक ने अपनी शान से ये करिश्मा पैदा किया है कि जो इंसान कोई मखलूक सोच भी नहीं सकती अपनी ताकत से करने का। जी तमाम नाजरीन आप देख सकते हैं आपके सामने खूबसूरत मनाज़िर हैं। ये नड़ का गांव है, नड़ विलेज यहाँ बड़ा मशहूर गांव है। तहसील कैसे कह सकते हैं जी तमाम नाज़रीन आप देख सकते हैं, आपको वापसी पे भी हम तमाम मनाज़िर दिखा रहे हैं इस इलाके के। ये सारे रॉक्स हैं पंजपीर के, बहुत बड़े वसी पैमाने पे ये फैले हुए हैं।
ये पंजपीर से काफ़ी नीचे आके ये जगह आती है। और यहाँ पे भी ये रॉक्स आप देख सकते हैं। ये नड़ गाँव क्रॉस किया है हमने, अभी नड़ गाँव से आगे आ चुके हैं, तकरीबन 2 किलोमीटर आगे के ये मनाजिर हैं। तो इसमें आप देखेंगे आपके सामने रॉक्स आपको नज़र आ रहे हैं, पूरा पत्थर का पहाड़ है ये पूरा एक प्रॉपर। उसके ऊपर दरख्त भी हैं, उसके ऊपर घास भी निकली हुई है, उसके ऊपर फल फ्रूट भी आपको गालबन मिल जाएंगे। तो ये पत्थर के सारे रॉक्स, ये मनाजिर हैं, खूबसूरत हसीन तरीन मनाजिर हैं। ये अल्लाह पाक की शान है। ये नड़ गाँव से नीचे उतर करके ये मनाजिर आते हैं। तो बस ये नड़ गाँव से 2 किलोमीटर आगे ये पिंडी की तरफ हम जा रहे हैं अभी। तो सारा हमने आपको दिखाया। ये सब आप नाजरीन की वजह से हमने ये रिकॉर्ड किया और बनाया है कि आपको तफसील से इस जगह का पता लग जाए और सही आप इस जगह के वाकिफ़ मतलब ये मालूमात आप तक पहुँचे। तो घर बंदा जा नहीं सकता हर वक्त, तो ये है कि चलो जितना हम दिखा सकते हैं हम तो दिखाएं ना। नाज़रीन ये वापसी के मनाज़िर हैं। ये हम पंजाड़ वाली सड़क से आ रहे हैं, वापस जा रहे हैं। जो मेन रास्ता है पंजपीर का, गाड़ी पे यहाँ से आना बेहतर है क्योंकि रोड ज़रा खुली आपको मिल जाएगी। बाज़ लोगों की बड़ी बड़ी जीप्स होती हैं, बड़ी बड़ी कारें होती हैं, तो वो छोटे रास्ते से थोड़ा दुशवार है, वो तंग रास्ता है, वहाँ से गुजरना मुड़ना दूसरी गाड़ी के होते हुए मुश्किल है। जी तमाम भाइयों दोस्तों वापस पहुँचे हैं पिंडी इस्लामाबाद। ये मोहित भाई के साथ आपका नाम बिलाल साहब, तो सब ने बड़ा एंजॉय किया, सबको जगह पसंद आई। आप भी बता दें कैसी जगह? सर बहुत ज़बरदस्त जगह है, जो स्पेशली जो आबशार है वहाँ की बहुत ज़बरदस्त, और ख़ासकर भाई की वजह से हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। इनको रास्ते सारे पता है, तो अगली दफ़ा जिसने आना हो इनको साथ लेके आए। और नेक्स्ट भी चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।